हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है कुलदीप। आप देख रहे हैं मोटर लाइन यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा वीडियो दिखाऊंगा कि उसमें लाइव एक्सीडेंट हो गया है एक्सकावेटर का, और उसको दूसरी दो मशीन बचाने की कोशिश कर रही है, फिर भी उसमें वो बचा नहीं सकते। वीडियो शॉर्ट में है, इसकी वजह से पूरा वीडियो नहीं देख सकते दोस्तों। और देख सकते हो उसमें एक ट्विस्ट की बात यह है कि उसमें से दो ऑपरेटर निकलते हैं। मेरे ख्याल से एक ऑपरेटर होगा और एक हेल्पर होगा। दोनों के दोनों आसानी से निकल जाते हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों। आप वीडियो में बने रहिए। आगे मैं आपको वीडियो क्लिप दिखाऊंगा। मैं ऐसे फेसबुक देख रहा था तो मैं हर एक लगभग 100-200 पेज को लाइक किए वाला हूँ। तो इसके वजह से मोटर लाइन से जुड़े हाईवा के हो या फिर एक्सकावेटर किसी भी व्हीकल के मेरे को वीडियो देखने को मिलते हैं। मैं चेक करता रहता हूँ। तो आप देखिए आगे, और आप ऐसे एक्सीडेंट ना होने से बच सकते हैं। आप देख सकते हैं कैसी नौबत आती है। तो आगे देख लीजिए दोस्तों वीडियो।